ये चाय मत पीना। क्या? क्या हुआ? कुछ भी तो नहीं। निखिल, मेरा ना ऑफिस आने का टाइम निकल रहा है तो मैं चलती हूँ, ठीक है? फिर लड़का बोलता है, रुको तो सरी, कॉपी तो पूरी पी लो। पत्नी बोलती, जितनी मुझे पीनी थी उतनी मैंने पी ली, अब मैं ऑफिस निकलती हूँ। लड़का बोलता है, आराम से जाना। फिर पत्नी बोलती, शांति, जरा बाहर आना। फिर मैडम बोलती, तुम मुझे अंदर क्या बोलना चाह रही थी? नौकरानी बोलती, मैडम आपके ऑफिस जाने के बाद मालिक रोज किसी लड़की को बुलाता और अपने बेडरूम में ले जाता। अगर आपको मेरे पर विश्वास नहीं तो आज आप ऑफिस मत जाओ। मैडम बोलती, तुम मुझे फोन करके बुला लेना। तभी बेटा, मैं तुझे आशीर्वाद देती हूँ, इस साल के कुछ ही महीनों में तुम बहुत धनवान व्यक्ति बन जाओगे और जो भी तुम्हारे मन की इच्छा है वह अवश्य पूरी होगी, क्योंकि यह साल बहुत लकी है। लेकिन जो भी मेरा काम करेगा, तुझे इस वीडियो को 2 बार पूरी देखना है और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना। तूने कर दिया तो तथास्तु, तुम धनवान व्यक्ति और तुम्हारे मन की इच्छा पूरी होगी। फिर कोई लड़की रानी फोन कर